Bismillahir Rahmanir Rahim. Today we are going to discuss the energy cycle. Energy is the basic requirement of all types of reaction in an organism. There are different types of reactions occurs in the body. These reactions are collectively called the metabolism. It may be the anabolism, that is the synthesis of the complex molecule, or it may be the catabolism, that is the digestion of the complex molecule or the breakdown of the complex molecule to simple molecule. At every step of the chemical reactions that occurs in the body or in organisms, there must require an energy. This energy is in the form of ATP that is available or that is produced inside the living organisms. So energy cycle mein kya involve hota hai, kyunki jo process of photosynthesis jab ho raha hota hai to photosynthesis ke duran glucose bana hota hai. Ab wahi glucose plants khud bhi use karte hain aur wahi glucose animals bhi use karte hain, aur at the end jo end product produce hota hai wo carbon dioxide water produce hota hai, aur sath living organism ki jab death hoti hai, jab unki decomposition होती है, उसमें भी जो nutrients हैं वो recycle होते हैं. तो ये complete cycle बनता है, photosynthesis से glucose का बनना, और फिर glucose और oxygen का बनना, glucose और oxygen का इस्तेमाल होना respiration के process में, वहाँ पे फिर water और carbon dioxide का बनना, और living organism की decaying, उससे फिर different nutrients का recycle होना. It comprises the whole energy cycle. Have a look at the energy cycle in living organisms. A fascinating parallel between plant and animal life is in the use of tiny energy factories within the cells to handle the energy transformation processes necessary for life. So animals or plants may to basic common character have use of energy. Both plants and animals use the energy to handle their life processes, to maintain or to for the smoothly running of the metabolic reactions inside the body. A plants mein energy kahan se aati hai, kyunki plants ko hum phototrophs autotrophs kehte hain, aur plants apni khuraak khud taiyar karte hain, isliye wo autotroph hain. Ab jo usme energy factories hain unko hum chloroplasts kehte hain. In plants these energy factories are called chloroplasts, kyunki chloroplast mein jo chlorophyll hota hai, chlorophyll ko istemal karte hue, water ko istemal karte hue, कार्बन डाइऑक्साइड को इस्तेमाल करते हुए, सनलाइट को इस्तेमाल करते हुए प्लांट्स अपनी खुराक खुद तैयार करते हैं ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. दैट्स व्हाई प्लांट्स आर कॉल्ड द ऑटोट्रॉफ्स एंड दे हैव द एनर्जी फैक्ट्रीज कॉल्ड द क्लोरोप्लास्ट. प्लांट्स कलेक्ट एनर्जी फ्रॉम द सन, दैट्स द अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी ऑन द अर्थ, एंड यूज कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर. सूरज की रोशनी को, कार्बन डाइऑक्साइड को और वाटर को इस्तेमाल करते हुए, और इसके साथ क्लोरोप्लास्ट में जो क्लोरोफिल है उसको इस्तेमाल करते हुए प्लांट्स प्रोड्यूस शुगर्स, दैट्स अ ग्लूकोज एंड ऑक्सीजन. दिस प्रोसेस इज कॉल्ड द फोटोसिंथेसिस. अब फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, सनलाइट, क्लोरोफिल इस्तेमाल होंगे इन द ग्रीन पार्ट्स ऑफ द प्लांट्स, एंड the product is the glucose and oxygen, and the process is called the photosynthesis. Ab yahi photosynthesis ka jo process hai, yahi energy cycle ka basic step hai. Ab yahi process glucose produce karega, jo living organism different living organism as a source of the energy istemal karenge, aur yahi process oxygen produce karega jo aerobic respiration ke liye istemal hogi. To basic step of the energy cycle is the photosynthesis. अब एनिमल्स कैसे यूज करते हैं एनर्जी को? ये जो फोटोसिंथेसिस के दौरान जो एनर्जी प्रोड्यूस हुई है, जो ग्लूकोज प्रोड्यूस हुआ, इस ग्लूकोज को एनिमल्स इंटेक करेंगे, उसको इंजेस्ट करेंगे, एंड देन ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ द सेलुलर रिस्पायरेशन इन द माइटोकॉन्ड्रिया, दिस शुगर मालिक्यूल, दिस एनर्जी मालिक्यूल, दिस ग्लूकोज मालिक्यूल विल कन्वर्ट और विल प्रोड्यूस द एनर्जी कंपाउंड दैट इज कॉल्ड द एटीपी. Animals can make use of the sugars provided by the plants. अब जो plants sugar produce कर रहे हैं उसको animals use करेंगे in their own cellular energy factories, that is the mitochondria. अब जो energy कहाँ में produce हो रही है? Energy mitochondria में produce हो रही है. बंद कहाँ पे रही है? Chloroplast में. और produce कहाँ पे हो रही है, और जहाँ utilize कहाँ पे हो रही है? Mitochondria में. अब mitochondria जो है वो plants और animal दोनों का characters है, लेकिन जो chloroplast है that is only present in the plants, that's why plants are called the autotrophs.
अब एनिमल्स में क्लोरोप्लास्ट नहीं होता, इसलिए एनिमल्स आर द हेटरोट्रॉफ। जो एनर्जी प्रोड्यूस होगी उसको इस्तेमाल कहाँ पे, वो उसमें से एनर्जी कहाँ पे प्रोड्यूस होगी, वो माइटोकॉन्ड्रिया प्रोड्यूस होगी। देर आर थ्री स्टेप्स ऑफ द एनर्जी प्रोडक्शन और द मेटाबॉलिज्म ऑफ अ कार्बोहाइड्रेट, जिसमें ग्लाइकोलाइसिस है, क्रेब्स साइकिल है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन है। दैट विल बी डिस्कस इन द डिटेल ऑफ द एनर्जी साइकिल लेक्चर्स। These produce a versatile energy currency in the form of adenosine triphosphate. The mitochondria में जो basic energy currency है वो produce हो रही है, जिसको हम ATP कहते हैं। This high energy molecule stores the energy we need to do just about everything we do. अब यही energy molecule जितने भी functions perform करते हैं living organism, उनमें इस्तेमाल हो रही होती है। The summary of the energy cycle: energy from the sun is taken up by the plants, which absorb that energy in their chloroplasts. Chloroplasts सूरज की रोशनी को absorb करते हैं, carbon dioxide atmosphere से receive करते हैं, और water from the soil through their root hairs and by through the xylem. ये तीनों जो product हैं, जो raw material हैं, जिसमें water है, जिसमें carbon dioxide है, sunlight है, and the chlorophyll and the chloroplasts of the green parts of the plants. जब ये तीनों इकट्ठे हो जाएंगे तो process of photosynthesis will take place, जिसमें बोथ डार्क रिएक्शन लाइट रिएक्शन डार्क रिएक्शन विल अकर्स एंड द एंड प्रोडक्ट इज द ऑक्सीजन एंड द ग्लूकोज। द एनर्जी यूज इन द क्लोरोप्लास्ट टू क्रिएटेड ऑर्डर एनर्जी रिच शुगर मॉलिक्यूल्स। अब इसमें शुगर मॉलिक्यूल प्रोड्यूस हो, साथ एनर्जी सॉरी ऑक्सीजन प्रोड्यूस हो रही है। अब यही शुगर मॉलिक्यूल और यही ऑक्सीजन, इट इज अवेलेबल टू प्लांट्स टू यूज फॉर देयर ओन पर्पजेस। यही ऑक्सीजन और शुगर प्लांट्स खुद भी इस्तेमाल करेंगे, और यही शुगर और ऑक्सीजन बोथ अवेलेबल फॉर एनिमल्स फॉर फूड। तो यही ऑक्सीजन और ग्लूकोज, ऑक्सीजन और ग्लूकोज बोथ अवेलेबल फॉर लिविंग ऑर्गेनिज्म एज वेल फॉर एनिमल्स एज वेल। अब जब ये ऑर्गेनिज्म ग्लूकोज को इस्तेमाल करेंगे ऑक्सीजन की मौजूदगी में, तो उसके जो एंड प्रोडक्ट होगा वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर प्रोड्यूस होगा। In the process, they convert the highly ordered sugars into carbon dioxide and water at disorganizing form. तो अब यही जो glucose है, इसको carbon dioxide और water में convert करेगा। तो अब यही water और carbon dioxide again raw material for the process of the photosynthesis. एक process तो ये हो गया, जिसमें photosynthesis हुई, oxygen और glucose बना, उसको plants में use किया, उसको animals में use किया, और उनके end product में क्या produce हुआ, carbon dioxide water produce हुआ, और वो दोबारा plants use करेंगे, और ये cycle चलता रहेगा। अब जो दूसरा process है वो ये है कि ये जो living organisms हैं, ये living organisms जब decay होगा इनका, इनकी death होगी, इनकी decomposition होगी, उस में भी एनर्जी साइकिल होगा, उसमें जो न्यूट्रिएंट्स होंगे वो साइकिल होंगे, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रोड्यूस होगी, और उसमें डिफरेंट जो न्यूट्रिएंट्स है वो भी रिसाइकिल होंगे। तो एनिमल जो यूज करते हैं शुगर को ड्यूरिंग द एरोबिक रेस्पिरेशन, दे प्रोड्यूस द एनर्जी करेंसी दैट इज कॉल्ड द एटीपी। तो ये एटीपी डिफरेंट प्रोसेस में इस्तेमाल हो रही होती है। सो इट्स अ समरी ऑफ द एनर्जी साइकिल: फोटोसिंथेसिस, देन एरोबिक रेस्पिरेशन, फोटोसिंथेसिस में कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, एनर्जी और क्लोरोफिल इस्तेमाल हो रहे हैं, उसके एंड प्रोडक्ट में कार्बन डाई सॉरी उसके एंड प्रोडक्ट में ऑक्सीजन और शुगर ग्लूकोज बन रहा है, और वही शुगर और ग्लूकोज प्लांट्स भी यूज करते हैं, उसका जो एंड प्रोडक्ट होता है वो वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड होता है, वही शुगर और ऑक्सीजन एनिमल भी यूज करते हैं, उसका एंड प्रोडक्ट कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर होता है, और एंड रिजल्ट जो एक्चुअल जो प्रोडक्ट है वो क्या होता है, वो एटीपी बनती है, दैट इज इन द माइटोकॉन्ड्रिया ऑफ द सेल। द एनर्जी साइकिल फॉर लाइफ इज फ्यूल्ड बाय द सन। जो एनर्जी साइकिल को रन करता है वो सन करता है। सन इज द अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी एट दिस प्लेनेट। द मेन एंड प्रोडक्ट फॉर प्लांट्स एंड एनिमल्स इज द प्रोडक्शन ऑफ हाईली एनर्जेटिक मॉलिक्यूल्स लाइक एटीपी। तो एटीपी जो है वो एनर्जी करेंसी है, इसी की मदद से डिफरेंट केमिकल रिएक्शन परफॉर्म हो रहे होते हैं, और यही एनर्जी प्रोवाइड करती है। दीज मॉलिक्यूल स्टोर्स enough immediately available energy to allow plants animals to do their necessary work. अब यही ATP जो molecule है, यही different जो metabolic process हैं, different जो work perform करते हैं living organism, उनके लिए available होती है। तो ATP is the energy currency that is required to maintain different metabolic reactions, to maintain different life processes in the living organism, both plants and animals. द
वर्क ऑफ लिविंग थिंग्स. अब लिविंग थिंग्स में जो या लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो एनर्जी प्रोड्यूस हुई वो कहाँ पे इस्तेमाल हो रही है. चूंकि हम अक्सर सुनते हैं कि जो एनर्जी इस्तेमाल होती है दैट इज यूज फॉर द वर्क. अब जो लिविंग ऑर्गेनिज्म कैसे वर्क करते हैं तो सामने तो हमें कोई वर्क करते हुए नजर नहीं आता लिविंग ऑर्गेनिज्म डायरेक्टली जो लिविंग सेल्स होते हैं. लेकिन व्हाट टाइप ऑफ वर्क्स लिविंग थिंग्स आर लिविंग ऑर्गेनिजम्स इन्वॉल्व्ड. देयर आर अ नंबर ऑफ एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन इन प्लांट्स एंड एनिमल्स व्हिच आर एसेंशियल टू लाइफ. अब लिविंग ऑर्गेनिज्म आइदर वो प्लांट्स हों वो एनिमल्स हों वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हों उसमें डिफरेंट एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस हैं. दीज प्रोसेस आर एसेंशियल टू मेंटेन द लाइफ. दीज प्रोसेस विल बी डिस्क्राइब एज द वर्क. अब जो प्रोसेस लिविंग ऑर्गेनिज्म में एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस होते हैं उनको हम वर्क कहते हैं. लिविंग ऑर्गेनिज्म का वर्क क्या है कि लिविंग ऑर्गेनिज्म परफॉर्म डिफरेंट एक्टिविटीज. ऑल्दो इट इज नॉट इमीडिएटली एविडेंट दैट दे इन्वॉल्व वर्क इन द फिजिकल सेंस. तो फिजिकल सेंस में वो हमें लगता नहीं है कि वर्क कर रहे होते हैं लेकिन एक्चुअली ईच लिविंग ऑर्गेनिज्म परफॉर्म ए वर्क एवरी टाइम. सम ऑफ द जनरल काइंड ऑफ प्रोसेस इन्वॉल्व इन द एनर्जी साइकिल. अब जो एनर्जी साइकिल में जो वर्क कर रहे होते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म उसमें कौन कौन से प्रोसेस हैं उनको हम डिस्कस करते हैं. सिंथेटिक वर्क. Living organisms involve in the synthetic work. Both plants and animals must make the complex molecule necessary for life. लिविंग ऑर्गेनिजम्स आइदर वो प्लांट्स हों वो एनिमल्स हों वो माइक्रोऑर्गेनिजम्स हों वो डिफरेंट कम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स बना रहे होते हैं. लाइक डीएनए रेप्लिकेशन है, लाइक प्रोटीन की सिंथेसिस है, लाइक different types of enzymes की formation है और different put complex carbohydrates की formation है. तो cell division है. these are different types of processes that are always occurs in the living organisms. फॉर एग्जाम्पल रिप्लीकेशन ऑफ डी एन ए दैट्स अ जेनेटिक मटीरियल. जेनेटिक मटीरियल की रिप्लीकेशन सेल का बेसिक और इम्पॉर्टेंट नीड है. अगर डी एन ए रिप्लीकेट नहीं हो रहा जो न्यू सेल्स बनेंगे वो सर्वाइव नहीं करेंगे. इफ ऑर्गेनिज्म डोंट मेक एक्स्ट्रा कॉपीज ऑफ डी एन ए दैन नो इन्फॉर्मेशन विल पास टू ऑफ स्प्रिंग. अगर डी एन ए रिप्लीकेशन नहीं हो रही तो इन्फॉर्मेशन ऑफ स्प्रिंग में ट्रांसफर नहीं हो रही. जब इंफॉर्मेशन ट्रांसफर नहीं हो रही क्योंकि डीएनए वो कंट्रोल यूनिट है सेल का. जो सेल्स किसी भी जब डीएनए मौजूद नहीं होगा तो सेल सर्वाइव नहीं करेगा. एवरी टाइम व्हेन सेल्स मेक्स ए कॉपी ऑफ इटसेल्फ. जब भी सेल ने अपनी कॉपी बनानी होती है इट हैज टू मेक ए न्यू कॉपी ऑफ द डीएनए. तो उसने अपने डीएनए को लाजमी रिप्लीकेट करना है. डीएनए की कंपनी कॉपी मस्ट सिंथेसाइज करनी है. दैट सिंथेसिस प्रोसेस रिक्वायर ए लॉट ऑफ एटीपी. अब चूंकि एक वर्क है, एक सिंथेटिक वर्क है जिसके दौरान डीएनए बन रहा है तो इसको भी एनर्जी की जरूरत है और दिस रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ एटीपी. द प्रोसेस ऑफ ग्रोथ रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ सिंथेटिक वर्क. जब ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ हो रही है उनका साइज इंक्रीज हो रहा होता है वो भी सिंथेटिक वर्क है. दैट इज यूज टू क्रिएट न्यू सेल्स एंड एनलार्ज द स्ट्रक्चर. तो ग्रोथ इज ऑल्सो ए सिंथेटिक वर्क, ऑल्सो नीड अ लॉट अमाउंट ऑफ एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी. इलेक्ट्रिकल वर्क is also performed by the living organisms. Each of our cells has an electrical potential associated with it. Har cell mein electrical potential hoti hai. This potential or voltage helps to control the migration of ions across the cell membrane. Ab ye jo voltage aur potential hai ye different ions ki migration ko control karti hai. A major example of electrical work is in the operation of nerves. जब nerves के through different message transfer हो रहे होते हैं उसके द्वारा electrical और potential work करी होती है. electrical work perform हो रहा है, nerve impulse create हो रही होती है तो उसके दौरान electric voltage और electric current produce होता है. When nerve fire, mean when nerve works, they generate electrical impulse called an action potential which can communicate information to brain or carry a signal from brain to muscles to initiate its movement. तो ब्रेन तक मैसेज लेके जाना एक्शन पोटेंशियल और ब्रेन से मैसेज लेके आना इफेक्टर्स तक वो भी एक्शन पोटेंशियल की ही सूरत में होता है. सो इलेक्ट्रिकल वर्क परफॉर्म आर हेल्प इन द सिग्नलिंग और इन द कन्वेइंग ऑफ मैसेज बिटवीन द ब्रेन एंड द इफेक्टर्स. Electrical energy transformation is essential for sensing environment as well as for reacting to that environment in any way. So electrical energy ही इस्तेमाल होती है environment में कोई change है, कोई stimuli है उसको detect करने में और उसके against react करने में भी electrical energy इस्तेमाल हो रही होती है. Mechanical work.
Most easily visualized is the mechanical work associated with the moving of muscles. When our muscles move, when we walk, the mechanical work is performed, and for walking and for movement of muscles, there must be a type of energy, that is ATP. This muscle's movement is very important and requires a lot of energy. The source of that energy is the ATP. So in summary, we can say that either it is a synthetic work, it is a electrical work, or it is a mechanical work, all types of work need the energy to sustain the life processes. That's all about the introduction of the energy cycle. We have discussed that energy is a cycle or produced by living organism by autotrophs, and at the end it is used by the heterotroph, and this whole process run in an ecosystem to maintain the life of living organisms. In this in the next lecture, we will discuss about the first step of the energy cycle, that is the photosynthesis. Thank you so much.